ये क्वेश्चन था कि जो टाइपिंग टेस्ट में प्रेशर होता है उसको कैसे हम जो है वो बर्दाश्त करें, किस तरह जो है वो अपने आप को मेंटेन रखें और किस तरह अपनी टाइपिंग स्पीड को बेहतर बना सकते हैं। तो मैंने काफ़ी सोच विचार के बाद यही मतलब कि रिकमेंड कर रहा हूँ कि जो है ना, आप कोई भी गेम है जिसमें आपको हारने का खदशा हो या पीछे रहने का खदशा हो, आप अगर उसमें परफॉर्म करेंगे, आपको जो है वो फिर आपको पता होगा आप इस नंबर पे आ रहे हैं और ये जो है वो आपकी पोजीशन बन रही है। तो इससे जो है वो क्या होता है, आप मेंटली बिल्ड करते हैं, अपने प्रेशर को जो है वो बर्दाश्त करना शुरू कर देते हैं। तो इसके लिए जो है वो सबसे बेस्ट मैंने जो वेबसाइट देखी है वो ऑनलाइन टाइपिंग रेस या रेसर आप उधर लिख लें तो ये जो है वो रेसर आ जाती है। तो ये जो है वो रेसर है, मैंने इस पर जो है वो क्लिक किया है तो ये हमारे पास नेक्स्ट वेबसाइट ओपन हो गई है। बहुत सारी वेबसाइट आ जाएंगी लेकिन आपने क्या करना है कि लॉन्ग टेक्स्ट इस पे क्लिक करना है, क्योंकि एक आधे लाइन की जो होती है टाइपिंग स्पीड या टाइपिंग टेस्ट उसमें जो है वो कुछ नहीं हो पाता। तो ये जो है वो लॉन्ग आपने, तो इधर जब आपने लॉन्ग जो है वो चूज़ कर ली लॉन्ग रेस, तो नेक्स्ट क्या होगा कि ये जो है वो आपके सामने ये इंटरफेस शो हो जाएगा। तो इधर आप क्या कर सकते हैं, अपना अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपने प्रैक्टिस योर सेल्फ, खुद अपनी प्रैक्टिस करनी, किसी के साथ स्पीड वगैरह नहीं लगानी, तो ये भी कर सकते हैं। लेकिन बेहतरीन ऑप्शन ये है कि आपके कुछ दोस्त हैं जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट देना है और वो प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप इधर जो है वो क्रिएट रेस ट्रैक आप खुद भी क्रिएट कर सकते हैं, दोस्तों को ऐड भी कर सकते हैं। मैं सिंपली जो है वो इंटर टू टाइपिंग रेस इस पर क्लिक करता हूँ। जो ही मैं क्लिक करूँगा तो ये देखें, ये रेस यू मतलब एज अ गेस्ट मैं इधर आया हूँ तो ये आ जाएगा और इस तरह ये सेकंड आ जाएगा। ये इनका रैंक शो हो रहे हैं, ये मेरा 0-0 है क्योंकि फर्स्ट है, ये 41 इनके रैंक्स हैं। तो देखते हैं जो है वो किस तरह ये टाइपिंग को करते हैं। एक मिनट, ये मेरे ख्याल से इशू बन गया जी। ये राइट नहीं हो पा रहा मेरे ख्याल से, कोई इशू है। तो इसे ये देखें अब आ गया है साइन, उसके बाद LUCIDS IGN साइन पी डैश सेट। ये देखें आप जो है वो किस तरह अपनी स्पीड को बेहतर बना सकते हैं। आगे ये जो है वो ब्रैकेट जो है वो थोड़ी ध्यान से लगानी होती है कि कोई मिस्टेक्स ना हो जाए। ये मैं जो है वो साथ बोल भी रहा हूँ क्योंकि जब बंदा खुद करता है ना, मतलब कि खुद फुल फोकस के साथ, तो वो और बात होती है। लेकिन इधर जो है वो थोड़ा इशू बन रहा है। ये देखिए, अब हालांकि स्टार्ट में जो है वो मेरे से वो लिखा भी नहीं गया, काफ़ी टाइम वेस्ट हो गया, फिर भी मेरी क्या स्पीड आई है 36 आई है। तो ये टॉप की 42 है। अगेन रेस करते हैं, ये हमारे पास आ गए। इंशाल्लाह इस टाइम जो है वो ट्राई करेंगे कि बेहतर स्पीड आए। तो ये देखें जो है ये न्यू ट्रैक क्रिएट हो गया है और ये जो है वो नीचे शो होने लग गए हैं। तो फर्स्ट लेटर जो है वो ए है, उस पर रेडी रहना होता है।
तो ये देखें अब मैंने किया है थोड़ी तवज्जो के साथ, तो मेरी स्पीड क्या है 57, ये आप खुद देख सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आप जो है वो अपनी स्पीड को जो है वो बेहतरीन तरीके I want to be a game designer. Let's build our character in Vox Edit. इसको There. मैं जो इधर से स्किप कर दूंगा तो इधर मेरी स्पीड शो हो जाएगी। ये 57 वर्ड पर मिनट आई है और ये मेरी है कि फर्स्ट पैच में मेरी कम थी, फिर बढ़ती बढ़ती गई, ये जो है वो 73 तक गई है। तो नीचे जो है वो दूसरे भी मतलब कि आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ कंट्रीज़ के जो लोग हैं उनकी कितनी स्पीड आ रही है। ये वर्ल्ड वाइड जो है वो वेबसाइट है, इसमें जो है वो ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो ट्राई करते हैं। आई होप आपको जो है वो समझ लग गई होगी। तो ये देखें जी फर्स्ट नंबर पे फिनिश किया है, तो आप भी लाजमी ट्राई कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।